नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज अपन लोग इसमें जो फंसा था ये रोटावेटर फंसा था इस पर, लेकिन आज इसको लेकर चल रहे हैं सोनालिका di35 जो कि 39 HP का है। और हमारा जो रोटावेटर है वो है लगभग 8.5 से 9 फीट का। तो 9 फीट का रोटावेटर है दोस्तों। गाड़ी है 39 HP की, ये खड़ी है अपनी 55 4 व्हील ड्राइव की। आज हमने सोचा कुछ अलग लेकर आते हैं, कुछ अलग एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो आज अपन लोग इसको फांस दिए हैं सोनालिका di35 में। तो चलिए चलते हैं और खेत में पहुंचकर इसका रिस्पांस देखते हैं कि क्या कैसा इसका काम आता है और ये क्या वाकई इसको खींच पाएगा, ट्रैक्टर पे क्या लोड पड़ेगा। बाकी जो भी बातें हैं आपको सब खेत में देखने को मिल जाएंगी, तो बने रहिएगा वीडियो में।